आज की वीडियो में आप भाइयों को दो शानदार नगीने दिखाऊंगा भाई। कैमरे के सामने आप देख पा रहे हैं बहुत ही शानदार जोटी, हाइट लंबाई थनों का गैप बहुत ही बढ़िया, और इससे भी और अच्छी जोटी आप भाइयों को आगे देखने को मिलेगी। भाई आप अपने घर पे अच्छे पशुधन के ऊपर 200-300 रुपये का अच्छा सीमन का उपयोग करके अच्छा पशुधन तैयार कर सकते हैं। ये दोनों जोटियां आप भाइयों को कैसे लगी कमेंट में जरूर बताना। सारे भैया ना राम राम भाई।